भारत जोडून या यात्रा गुरुवारी नाशिकमध्ये दाखल झाली यात्रेच्या दुसऱ्या टप्प्यात काँग्रेसचे नेते खासदार राहुल गांधी यांनी चार हजार किलोमीटरचा प्रवास करून नागरिकांशी संवाद साधला या पार्श्वभूमीवर नाशिकच्या द्वारका चौकात त्यांचं आगमन झालं असता काँग्रेस दलांनी आपल्या नेत्याचे उत्स्फूर्त स्वागत केले प्रसंगी प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले माजी मंत्री बाळासाहेब थोरात शोभा बच्चाव शहराध्यक्ष आकाश छाजेल शाहू खैरे राहुल दिवे अल्पसंख्याक आघाडीचे शहर अध्यक्ष आणि बशीर शेख उपस्थित होते चले उधर शहरातून यात्रा मार्गस्थ होताना रस्त्याच्या दुतर्फा हजारो नागरिक उपस्थित होते जागोजागी राहुल गांधी यांचं स्वागत करण्यात आलं शालीमार चौकात राहुल गांधी यांनी कार्यकर्त्यांना संबोधित करताना सत्ताधारी पक्षाच्या कामकाजावर टीकास्त्र सोडलं भाजपने केवळ नफरत आणि हिंसा वाढवण्याचे काम केले असून महागाई बेरोजगारी कामगार कर शेतकऱ्यांच्या प्रश्नावर दुर्लक्ष झाल्याचं ते म्हणाले नरेंद्र मोदींनी केवळ अदानी अंबानी आणि उद्योजकांचे कर्ज माफ करून देशाला खाईत घातले आहे आरोप राहुल गांधी ने किया खिलाफ परसेंट हिंदुस्तान की किसी भी कंपनी को कंट्रोल नहीं करना चाहता हो सकता पता नहीं आप लोगों को पता नहीं क्या हो गया तो फिर दूसरा सा, तीसरा सवाल पूछता हूं कॉर्पोरेट में कोई नहीं है मीडिया में कोई नहीं है तो जिसमें आप अपने बच्चों के लिए लाखों रुपए डालते हो उसमें कितने तुम्हारे मेरे पास है एक पिछड़ा नहीं एक दलित नहीं एक आदिवासी नहीं अच्छा ठीक है आपको प्राइवेट कॉलेज और यूनिवर्सिटी थे अपोलो स्कॉट्स मैदान होते हो आप अपना पैसा डालते हो इसमें कितनी भागीदारी तुम्हारी गाली किसान आपको कितने दिखे उसमें गे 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 गे। मुझे बताओ बेरोजगार युवा कितने दिखे मजदूर कितने दिखे उसमें गे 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 गे। एक नहीं अदानी दिखा पूरा बॉलीवुड दिखा क्रिकेट की टीम दिखी चेस्ट दिखे दलित नहीं दिखा नहीं दिखा कहीं जगह नहीं आपकी आपकी और मुझे बात समझ नहीं आ रही आप लोग कुछ कर क्यों नहीं रहे हो हमारी लग गई है आपको आप कुछ नहीं कर रहे आप देखते जा रहे हो जा रहा है भैया भैया ऊपर आना जरा आ जाओ आ जाओ ऊपर आ जाओ आप आ जाओ जा जा। जा जा। ये देखो ये है जनता है ठीक है अगर इसका आपको जेब काट ध्यान भटकाना पड़ेगा ना भैया देखो देखो क्या हो रहा है भैया देखो देखो वहां कौआ उधर देखो भैया भैया देखो, तो देखो, देखो भैया ऊपर में जा रहे उधर, भैया चाइना की ओर देखो उधर, भैया तो पहला काम आपके प्रधानमंत्री का गरीबों अमित शाह जी खड़े नंडा लिए कहते भैया किसी ने कुछ किया मारूंगा उठा केशीर यानी बशीर या यात्रे का आड़ावाता ना भाजपा और हल्ला चढ़वला क्योंकि ये सरकार ने लोगों को परेशान करके छोड़ा ये बीजेपी सरकार ने कहा था कि अच्छे दिन आने वाले लेकिन आज देखो पेट्रोल के भाव देखो गैस के भाव देखो दाला के भाव देखो हर औरत परेशान है इन्होंने इनके पांच पांच सौ रुपये औरतों से लिए लेकिन आज यहाँ एक भी नौकरी नहीं दी अच्छे दिन आने वाले थे ये कह के लोग एकदम परेशान हो गए इसके लिए ये सरकार जाने वाली है ये सरकार अभी सिर्फ महीने भर की है आने वाले दिनों में कांग्रेस की सरकार आएंगी और हमारे राहुल जी गांधी प्रधान पर्त बनेंगे हमारा एक ही नारा है ये कांग्रेस आएंगी तो सबको लेके साथ में लेके चलने वाली कांग्रेस है सभी समाज के लोगों से कहना चाहता हूँ आज लाखों की तादाद में राहुल जी के साथ लोग जम रहे और ये सरकार जाने वाली है मैं इतना ही कहता हूँ या प्रसंगी खैरे आशा तडवी हेमलता पाटिल सह असंख्य पदाधिकारी कार्यकर्ते सहभागी गुड्डू शेख न्यूज नाशिक